दोस्तों, ये लड़का YouTube पर एक वीडियो देखा है जिसको अजीब तरह से दिखाया जाता है कि एक कलरफुल पेन का निफिल को निकालकर उसमें मिक्सर में पीसने के बाद एक छोटे बोतल में रखकर लाइट को बंद करता है, तब वह चमकने लगता है। तो यह लड़का को यकीन नहीं होता है, तो वैसा ही निफिल बाजार से ऑर्डर कर देता है और घर में ट्राई करने की कोशिश करता है। क्या तरीके से चमक पाएगा? उससे पहले अगर आप लोग भी अपने माँ पापा का नाम रोशन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट में सपोर्ट न पापा जरूर लिख देना। तभी यह लड़का निफिल को मिक्सी में पीस देता है और एक डब्बे में रख लेता है, फिर लाइट को बंद करता है।